दोस्तों ये Realme का C11 मॉडल है और इसमें क्या हो रहा है कि रिंगर है जो बज नहीं रहा है। अगर बज रहा है तो उसमें अटक अटक के हल्की हल्की आवाज़ आ रही है जो कि बिल्कुल सुनाई नहीं के बराबर देती है। अगर वीडियो में भी सुनाऊंगा तो शायद ही आपको सुनाई देगी, इतना बिल्कुल ही कम इसमें साउंड आता है। और ये फ़ोन है जो बिल्कुल फ्रेश कंडीशन में मेरे पास आया था। ये जाली मैंने ही उखाड़ी है इसकी, ठीक है। और बाकी तो ये जो यहाँ पे जो काम कर रखा है हल्का फुल्का, जो साइड से किसी ने सोल्डिंग लगाया है, ये मैंने नहीं लगाया एक्चुअल में, ये कहीं और से लग के आया है और ये फ़ोन हुआ नहीं है। तो इसमें ये प्रॉब्लम आ कहाँ से रही है वो इसी के बारे में मैं चेक करके आपको बताऊंगा। स्टेप बाय स्टेप अपन करेंगे इसको कि ताकि ये प्रॉब्लम आती कहाँ से और कैसे आई है और कैसे सॉल्व हो गई है। अभी इसमें अपन देखेंगे, पहले तो अपन बिग बर्जर मोड पे कर देते हैं इसको, ठीक है। अपन एक को ग्राउंड कर लिया है। यहाँ से थोड़ा सा प्रेस करते हैं क्योंकि यहाँ से नीचे से वो फिट होता है। ऊपर की स्टिप अपन ने लगा रखी है, यहाँ पे रीडिंग आ रही है, यहाँ पे भी रीडिंग आ रही है, ठीक है। दोनों में सेम रीडिंग आ रही है, सेम रीडिंग आ रही है। ये देखिए अब ये दोनों क्या है, शॉर्ट हो रहे हैं। पॉजिटिव नेगेटिव लाइनें दोनों शॉर्ट हो रही है, आप देख रहे हैं अभी ये शॉर्ट हो रही है, ठीक है। अब क्या करेंगे अपन इसको चेक करने के लिए, ऊपर जाएंगे, ये एलसीडी के पत्ते भी खोल देंगे। वैसे इसी पत्ते को खोलने की ज़रूरत है लेकिन दोनों को अपन खोल देते हैं। बाय द वे इस पत्ते में या फिर डिस्प्ले में प्रॉब्लम आ रही हो तो उसकी वजह से भी हो सकता है। जो मेन बोर्ड है उस पे ये दो कंपोनेंट दिख रहे हैं आपको, इसको चेक करेंगे अपन कि इस पे कितनी रीडिंग आ रही है। इसको अपन ग्राउंड कर देते हैं और इसको अपन यहाँ पे लगाते हैं। पाँच सौ तेईस आ रही है, यहाँ पे भी 523-22 सेम ही आ रही है, लगभग 522 आ रही है। अब क्या है कि ये दोनों जो कंपोनेंट हैं इन पे अपन चेक करते हैं कि ये दोनों कहीं शॉर्ट तो नहीं है। अब शॉर्टिंग आ रही है, इसको निकाल देते हैं। अब शॉर्टिंग हट रही है। अब ये प्रॉब्लम क्या है, जैसे कि इस पत्ते को मैंने लगाया, उसके बाद मैं ऊपर जैसे कि चेक कर रहा हूँ, आपको अभी मैं दिखा देता हूँ कैमरे में, आप देखना कि प्रॉब्लम डिस्प्ले के अंदर से आ रही है, कहीं और से आ रही है। नीचे का पत्ता है वो मैंने देखिए आप नहीं लगाया अभी तक, ठीक है। नीचे का पत्ता अपन ने नहीं लगा रखा है, खाली ऊपर का पत्ता है जो अपन ने लगा रखा है, डिस्प्ले कनेक्टर से जोड़ रखा है। अब क्या डिस्प्ले है अपनी चालू, ये देखिए अब ये शॉर्ट आ रहा है। ये शॉर्ट आना नहीं चाहिए क्योंकि दोनों लाइनें इसी में से प्रॉब्लम कर रही है। इसके लिए भी एक सॉल्यूशन है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे इसको करना है, वो मैं बता रहा हूँ आपको। सबसे पहले इसको चेक करने के लिए क्या करेंगे, इस पत्ते को खोल देंगे और अपना जो नॉर्मल रिंगर है उसको इस लाइन से यहाँ से अपन जोड़ देंगे। बड़ा सा रिंगर ले लेते हैं और यहाँ से जोड़ के देख लेते हैं कि अपना जो प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं होता है, फिर अपन आगे की प्रोसेस है जो करते हैं। तो चलिए मैं फटाफट से इसको कर देता हूँ, वीडियो को मैं एक बार पुश करता हूँ।
स्पीकर को है जो मैंने जोड़ दिया है, आपको दिख रहा होगा। तो एक को मैंने आगे लगाया, एक को पिन को, एक को मैंने पीछे लगाया ताकि दोनों शॉर्ट नहीं हो। नॉर्मली एक बार चेक करने के लिए इसको लगाया है। अब मैं इसको ज़रा ऑन कर देता हूँ फ़ोन को, फिर चेक करते हैं कि जो प्रॉब्लम है वो यहाँ से दूर होती है या नहीं होती है। ठीक है, फ़ोन है जो ऑन हो रहा है। ऑन अभी जो अपना मोबाइल है वो ऑन हो चुका है। और अब अपन ज़रा इसके रिंगर हैं उसको अपन चेक करते हैं कि बजता है या नहीं बजता है। हालांकि ये ख़राब रिंगर है लेकिन बजना तो चाहिए। आपको सुनाई दे रहा होगा। इसकी घंटी है जो आपको सुनाई दे रही होगी। ये आपको घंटी है जो इसकी सुनाई दे रही है अभी। तो मतलब ये है कि जो अपने जो एलसीडी का जो पत्ता है वो शॉर्ट है। अब इसको कैसे करें वो मैं बता रहा हूँ, इसको ध्यान से देखना, ताकि क्या है कि आप जो आगे कभी वीडियो क्या सॉरी जब फ़ोन बनाओगे तो आपको ये दिक्कत होगी। तो आप इसको कैसे करोगे वही इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करा कीजिए और पूरा देखिए। अब क्या करेंगे, इसके बैटरी को एक बार खोल देते हैं पूरा, और फिर अपना बस काम कर लेते हैं इसमें कैसे क्या करना है जो। अब क्या है, बोर्ड को अलग करके फिर मैं आपको जो ट्रिक बता रहा हूँ वो करना है आपको इसके अंदर। उसके बाद आपको इसमें जो काम है ये कर दोगे आप, तो 100% आपका जो सॉल्यूशन है आपको मिल जाएगा। कोयलों को निकाल दिया। अब आप सोचेंगे इन कोयलों को क्यों निकाला है, उसका भी एक कारण है। उसका कारण है कि जो अपनी लाइन थी नीचे की जिसको मैंने ब्रेक किया है। ब्रेक इसलिए किया है, अगर इसको ब्रेक नहीं करेंगे तो पूरा का पूरा जो अपना क्या बोलते हैं एलसीडी है उसको डालना पड़ेगा। एलसीडी को डालना क्यों पड़ेगा कि भाई जब ये लाइन एलसीडी के अंदर से शॉर्ट आ रही है तो आपको पूरा का पूरा लाइन है जो बदलना ही पड़ेगा। इसलिए अपन ने इस लाइन को यहाँ से कट कर दिया है। ठीक है, अब इसको अपन क्लीन करके दोनों को भर देते हैं ताकि ये शॉर्टिंग ना हो। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे थोड़ा सा यूवी लगा देता हूँ। अब क्या, फ़ोन की एसेसरीज जो भी हैं छोटी मोटी जो कैमरे वैमरे उनको अपन लगा देते हैं ताकि बाद में दिक्कत ना हो। अब क्या करना है आपको, बोर्ड को आपको निकालना है और यहाँ पे एक टेप को लगा देना है ऐसे, ताकि ये पैक हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद इसको ऐसे लगा देना है और आपके जो भी एसेसरीज हैं उनको भी लगा देना है। बाकी के वायर कुछ भी हैं उनको लगा देना है आपको इस प्रकार से। बस ये अपना रेडी हो गया। रिंगर का डब्बी अपना फिट हो चुका है। अपन क्या करेंगे, अब इसको ऑन करते हैं एक बार और देखते हैं कि अपना रिंगर है जो चालू हुआ या नहीं हुआ है अभी तक।
फ़ोन ऑन हो गया है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ताकि मेरे द्वारा जो भी नए वीडियो आएंगे उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। अभी फ़ोन है जो अपना ऑन हो चुका है, और इसमें क्या करेंगे अब अपन डायरेक्टली इसको अगर लगाएंगे तो आवाज़ फटी फटी आएगी। तो अपन क्या करेंगे, इसके एक 2-4 स्क्रू लगा देते हैं। तो ये स्क्रू लगा दिया अपन ने, ठीक है। और दूसरा नीचे से देखेंगे तो अपन ने इसको पूरा पैक कर दिया है। अब आराम से इसका रिंगर है जो अपन चेक कर लेते हैं। देखिए इसमें अभी से आवाज़ आने लगी है, और काफ़ी अच्छी आवाज़ आ रही है। आवाज़ आ रही है, आपको बिल्कुल आवाज़ आ रही होगी। वायर है जो ऊपर वाले के यहाँ पे लगाया है मैंने, ठीक है ना। जो आपको दिखा दूं कि जो नीचे वाले हैं उनको छोड़ देना है, और ऊपर वाले दोनों पॉइंट है इनमें आपको जंपर करना है, और उसको डायरेक्ट आपको नीचे जो रिंगर के दोनों पॉइंट है और इधर का पॉइंट आपको पैक करना है, नहीं तो ये शॉर्टिंग होगी। वैसे इसके कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी शॉर्टिंग कर सकता है, क्योंकि वो लाइन मैच हो जाएगी तो दिक्कत हो जाएगी आपके। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।